घने जंगल में एक हाथी रहता था। उसकी सूंड सुहागा लगे सोने के समान कांतिमय थी। वह 80,000 गजों का राजा था। उसका नाम सीलवा था। वन में विचरण करते हुए एक दिन सीलवा ने एक व्यक्ति को विलाप करते हुए देखा। हाथी समझ गया था कि वह व्यक्ति भटक गया है। सीलवा को उसकी सहायता के व्यक्ति ने समझा कि हाथी उसे मारने आ रहा है, इसलिए वह डरकर भागने लगा। उसके भय को दूर करने के उद्देश्य से सीलवा बड़ी शालीनता अपने स्थान पर खड़ा हो गया, जिससे भागता आदमी भी थम गया। सीलवा ने जैसे ही पैर फिर आगे बढ़ाया, वह आदमी फिर भाग खड़ा हुआ। कई बार जब सीलवा ने अपने उपक्रम को वैसे ही दोहराया तो भागते आदमी का भय भी भाग गया। वह समझ गया कि सीलवा कोई खतरनाक हाथी नहीं है। सीलवा ने तब उसके पास पहुंचकर उसकी सहायता का प्रस्ताव रखा। सीलवा ने उसे अपनी सूंड से उठाकर पीठ पर बैठा लिया और अपने निवास स्थान पर ले जाकर कई तरह के फलों से उसकी आवभगत की। सीलवा ने उसे पुनः अपनी पीठ पर बिठाकर उस निर्जन वन के बाहर उसकी बस्ती के करीब लाकर छोड़ दिया। वह आदमी लोभी और कृतघ्न था। तत्काल ही वह एक शहर के बाजार में एक बड़े व्यापारी से हाथी दांत का सौदा कराया। कुछ ही दिनों में वह आरी आदि औजार का प्रबंध कर सीलवा के निवास स्थान पर पहुंच गया। जब वह सीलवा के सामने पहुंचा तो सीलवा ने उससे उसके पुनरागमन का उद्देश्य पूछा। उस व्यक्ति ने तब अपनी निर्धनता दूर करने के लिए उसके दांतों की याचना की। उन दिनों सीलवा दानपरायण होने की साधना कर रहा था। अतः उसने उस आदमी की याचना को सहर्ष स्वीकार कर लिया तथा उसकी सहायता के लिए घुटनों पर बैठ गया ताकि वह उसके दांत काट सके। शहर लौटकर दांतों को बेचा और उनकी भरपूर कीमत भी पाई। मगर लोभ बढ़ता हाय रहा। वह फिर सीलवा के पास कर उसके शेष दांतों की याचना कर बैठा। सीलवा ने उसे पुनः अनुग्रहित किया। कुछ ही दिनों के बाद वह लोभी फिर से हाथी के पास पहुंचा और उसके शेष दांतों को भी निकाल कर ले जाने की इच्छा जताई। सीलवा ने उस व्यक्ति की इस याचना को भी सहर्ष स्वीकार कर लिया। फिर क्या था? क्षण भर में वह आदमी सीलवा के मसूड़ों को काटछेद कर उसके सारे दांतस्मूल निकाल लिए। खून से लथपथ दर्द से व्याकुल कराहता सीलवा की मृत्यु हो गई। लौटता लोभी जब वन की सीमा भी नहीं पार कर पाया था, तभी धरती अचानक फट गई और वह आदमी काल के गाल में समा गया। तभी वहां वास करती हुई एक यक्षिणी ने यह गान गाया, मांगती है तृष्णा और मिटा नहीं सकता जिसकी भूख को सारा संसार।